आजकल सोशल मीडिया पर एक वीडियो खूब वायरल हो रही है जिसमें दिखाया गया है कि उत्तर प्रदेश के कुछ गांवों में आसमान से बादल जैसी सफेद चीजें जमीन पर गिर रही हैं। कई लोग इन्हें असली बादल मानकर छू भी रहे हैं, लेकिन ये बहुत बड़ी गलती है। असलियत में ये बादल नहीं बल्कि खतरनाक केमिकल और जहरीली गैस से बने झाग हैं। ये झाग प्रदूषित नदियों या फैक्ट्रियों से निकलकर हवा में उड़ते हुए खेतों और गांवों में पहुंच जाते हैं। अगर कोई इन्हें हाथ लगाता है तो इनके जहरीले तत्व शरीर के अंदर चले जाते हैं और गंभीर बीमारियों का कारण बन सकते हैं। इसलिए ऐसे झाग को कभी न छुएं।